तो ये देखें जी माशाल्लाह कितनी जबरदस्त गोभी बनके तैयार हुई है तो ये चेक करें जी होए देखें जी कैसी जबरदस्त रेसिपी बनके तैयार हुई है ये देखें कि कितने आसान तरीके से मैंने आपको बताया है कि आसान तरीके से गोभी गोश्त किस तरह से बन सकता है मिनटों में बनके ये तैयार हुआ है ये चेक करें जी अलहमदुल्ला चेक करें जी माशाल्लाह आप देख रहे हैं। मैं आपके साथ आपका, आपका दीवाना जिस, जिस हो जाएगा तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि आपका भाई लाता है आपके लिए रोजाना बड़ी ही मजेदार किस्म की रेसिपी तो चलें फिर शुरू करते हैं तो सबसे पहले एक अदद प्रेशर कुकर ले लेंगे क्योंकि गोश्त है प्रेशर कुकर में बनाएंगे तो जल्दी बन जाएगा वैसे तो डेढ़ घंटा लग जाएगा इसलिए प्रेशर कुकर में बनाएंगे यहाँ पे मेरे पास बीफ गोश्त है हड्डी वाला गोश्त मैंने लिया है पुठ का गोश्त एक किलो गोश्त है इसको इस प्रेशर कुकर में डाल देंगे जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ एक किलो मेरे पास गोश्त है और जो गोभी लेकर आया हूँ वो ढाई किलो गोभी है तो इसके लिए यहाँ पे मैंने दो अदद प्याज लिया है प्याज को रफली रफली काट लिया है दो से ज़्यादा प्याज नहीं डालेंगे अगर दो से ज़्यादा प्याज डाल देंगे फिर क्या होगा कि जो सालन बन के तैयार होगा वो मीठा मीठा सा बन के तैयार होगा फिर खाने में मज़ा नहीं आएगा तो ये दो अदद जो मैंने रफली रफली सा प्याज काटा है इसको इस गोश्त में डाल देंगे दो टेबलस्पून स्पून लहसन अदरक का पेस्ट है इसको भी इसी में डाल देंगे ये रेसिपी मैं आपके लिए बहुत आसान करके बता रहा हूँ एक टेबलस्पून मैंने नमक लिया है आप हसबे जायका ले सकते हैं एक टेबलस्पून भर के मैंने लाल मिर्च का पाउडर लिया है ये भी आप हसबे जायका ले सकते हैं और एक टेबल मैंने धनिया पाउडर लिया है इसको भी इसी के साथ डाल देंगे आप ये सोच रहे होंगे कि सारी चीजें एक साथ ही छत्ती जा रहा है तो ये रेसिपी कैसे बनेगी आप देखते जाएं कि ये रेसिपी कितनी मजेदार बनके तैयार होगी दो टीस्पून मेरे पास कुटी हुई मिर्च है एक टीस्पून मेरे पास कश्मीरी लाल मिर्च है ये कलर के लिए होती है आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं एक टी मेरे पास हल्दी है ये तीनों चीजें भी इसमें डाल देंगे अब इसमें मैं पानी डाल दूंगा पानी हिसाब से डालेंगे बहुत ज्यादा भी पानी नहीं डालना कि वो बाद में खुशक करना मुश्किल हो जाए और इतना कम पानी भी नहीं डालना कि जब हम प्रेशर कुकर लगाएं तो वो प्रेशर कुकर के दौरान ही वो खुशक हो जाए और फिर क्या होगा कि गोश्त हमारा नीचे लग जाएगा इसलिए पानी का जो हिसाब है वो बहुत ज़्यादा जरूरी है चम्मच फेर के एक दफ़ा चेक करेंगे पानी का लेवल ये देखें बोटियां इस वक्त बाहर नजर आ रही हैं तो थोड़ा सा पानी और डाल देंगे आधे जग से थोड़ा सा ज्यादा पानी था वो मैंने इसमें डाल दिया है अब हम प्रेशर कुकर लगा लेंगे लेकिन प्रेशर कुकर लगाने से पहले अत्यातन इसका रबर जरूर चेक कर लिया करें कि इसका रबर ठीक हो रबर लूज ना हो और सबसे ज्यादा जरूरी है कि इसका ये जो सुराख है ये खुला हुआ हो इसको आप फूक मार के भी चेक कर सकते हैं और ऐसे करके आप इसको लाइट में देखेंगे तो आपको लाइट नजर आएगी तो ये खुला होना बहुत जरूरी है अगर ये बंद हो तो नुकसानदेह हो सकता है तो अब प्रेशर कुकर लगा देंगे तो प्रेशर कुकर मैंने लगा दिया तकरीबन 25 से 30 मिनट के दरमियान में प्रेशर कुकर लगाऊंगा इतनी देर में गोश्त गल जाएगा जब गोश्त गलता है तो फिर मैं आपको बताऊंगा इससे आगे हमने क्या करना है तो प्रेशर कुकर मैंने 30 मिनट लगा लिया है ये देखें इसमें मैंने जो पानी डाला था वो जरा सा रह गया मैंने इसमें बहुत ज्यादा पानी नहीं डाला था अब दोबारा से चूल्हा मैंने ऑन कर दिया है चार अदद मेरे पास टमाटर थे टमाटरों को ग्राइंडर में डाल के मैंने इसको ग्राइंड कर लिया ये देखें टमाटरों का इस तरह से पेस्ट बना लिया है तो ये चार अदर टमाटरों का पेस्ट इसमें हम अब डाल देंगे अब यहाँ पे मेरे पास 150 ग्राम ऑयल है ये 150 ग्राम ऑयल इसमें डाल देंगे चम्मच फेर के इसको मिक्स कर लूंगा टमाटरों को जब हम ग्रैंड करते हैं तो टमाटरों के पेस्ट का अपना एक पानी होता है टमाटरों के पेस्ट का जो पानी है उसको भी खुशक कर लेंगे और जो थोड़ा सा पानी रहता था जो हमने गोश्त गलाने के लिए डाला था इस पानी को भी हमने खुशक कर लेना है ये देखें इसमें जो पानी था वो खुशक हो गया है अब मैं क्या करूंगा कि यहाँ पे इसकी अच्छे तरीके से बुनाई करूंगा बुनाई करने से ये होगा कि गोश्त की जो स्मेल होती है शान होती है इस वक्त हम गोश्त की स्मेल और शान बुनाई करके खत्म करते हैं अगर बुनाई नहीं करेंगे तो फिर गोश्त में स्मेल सी रह जाएगी शान सी रहेगी तो वो फिर खाने का मजा नहीं आना गोश्त की मैंने तीन मिनट तक बुनाई की है अब मैं आपको बताता हूँ कि इससे आगे हमने क्या करना है ढाई किलो मेरे पास गोभी थी ढाई किलो गोभी में से कुछ वेस्ट निकलता है तो इस वक्त ये वजन में कम रह गई है अब हम क्या करेंगे कि इस गोभी को इस गोश्त के बीच में डाल देंगे इस तरह से पानी से निकाल के डालेंगे गोभी की कटिंग देखें इस तरह से बड़ी बड़ी कटिंग की है मोटी मोटी जब हम आलू गोभी बना रहे होते हैं तो गोभी को ब्रिक बरीक काटते हैं लेकिन जब गोभी गोश्त में बनाते हैं तो गोभी थोड़ी मोटी कटिंग होती है क्योंकि गोश्त में गोभी जरा खड़ी खड़ी सी अच्छी लगती है वो मलिदा सी नहीं अच्छी लगती और जो आलू होते हैं उसमें गोभी आलू के साथ गोभी जो होती है वो बरीक कटी हुई अच्छी लगती है अब चम्मच फेर के अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेना है अच्छे तरीके से यहाँ मिक्स करना बहुत जरूरी है ये देखें गोभी अच्छे तरीके के साथ मसाले के साथ मिक्स हो इस तरह से चम्मच फेरना ये देखें। तो ये देखें मैंने अच्छे तरीके से चम्मच फेर के गोभी को मसाले के साथ मिक्स कर लिया है अब इसके ऊपर मैं ढक्कन रख दूंगा अब इसको मैं हल्की आंच पे पकाऊंगा थोड़ी देर बाद गोभी अपना पानी छोड़ देगी फिर उसी पानी में गोभी पकेगी और गोभी गल जाएगी आंच तेज नहीं करनी क्योंकि आंच अगर हमने तेज कर दी तो फिर पानी एकदम से खुशक हो जाएगा और गोभी गलेगी नहीं गोभी टेंडर नहीं होगी गोभी गलती है तो फिर मैं आपको बताऊंगा इससे आगे हमने क्या करना है ये देखें इतनी हल्की आंच की है इतनी हल्की आंच पे मैं गोभी को अब पकाऊंगा आंच इससे ज़्यादा तेज़ नहीं करनी तो इसको मैंने हल्की आंच पे 12 मिनट तक पका लिया है अब एक टीस्पून इसमें पिसा हुआ गरम मसाला डाल दूँगा हरा धनिया भी डाल देंगे इसमें चम्मच फेर के अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगा अब इसकी मैं भुनाई करूँगा आँच अब तेज़ कर देंगे गोभी जो है वो अपने पानी में ही गल गई है हमें इसमें एक्स्ट्रा पानी डालने की जरूरत नहीं पड़ी तो कोशिश करें इस गोभी को अपने ही पानी में गलाएं क्योंकि जब हम एक्स्ट्रा पानी डाल के इसको गलाते हैं तो फिर इसका वो टेस्ट नहीं रहता अब यहाँ पे इसकी अच्छे तरीके से बुनाई करूंगा और ये जो थोड़ा सा पानी नजर आ रहा है इसका ये पानी भी खुशक कर लेंगे जब पानी खुशक होगा फिर हम इसकी तकरीबन दो मिनट तक भुनाई करेंगे ये देखें थोड़ा सा जो पानी था वो खुशक हो गया है और ऑयल इसके ऊपर आ गया और इस वक्त जो खुशबुए आ रही हैं ना जी मजा आ गया ऐसी जबरदस्त खुशबुए आ रही हैं अब क्या करूंगा कि इसकी दो मिनट तक भुनाई करूंगा लेकिन बार बार चमचा नहीं चलाना थोड़ी थोड़ी देर बाद चमचा चलाएंगे ये देखे ऐसे एहतियात से चमचा फेरेंगे ताकि गोभी टूटे ना और ये टूट के हलवा ना बन जाए इसलिए चमचा एहतियात से फेरना है Osionfish. तो ये देखें जी माशाल्लाह कितनी जबरदस्त गोभी बन के तैयार हुई है चूल्हा मैं बन कर दूंगा अब आपको इसको एक डोंगे में डाल के दिखाऊंगा तो ये चेक करें जी माशाल्लाह माशाला देखें जी कैसी जबरदस्त रेसिपी बन के तैयार हुई है ये देखें कि कितने आसान तरीके से मैंने आपको बताया कि आसान तरीके से गोभी गोश्त किस तरह से बन सकता है मिनटों में बन के ये तैयार हुआ है ये चेक करें जी अलहमदुल्ला ये देखें जी कैसी जबरदस्त गोभी बनी है चेक करें जी माशाल्लाह ये चेक करें जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितनी जबरदस्त ये रेसिपी बनके तैयार हुई है जी अल्हम्दुलिल्लाह तो बहुत मजेदार रेसिपी मैंने आपके साथ आसान तरीके के साथ शेयर कर दिया तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे टिकटॉक अकाउंट को फॉलो कर लें अपना ख्याल रखें दवाओं में याद रखें अपने भाई को इजाजत दीजिए फिर मिलेंगे एक नई और मजेदार रेसिपी के साथ अल्लाह हाफिज